तो कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप सबका स्केचेस एंड डायग्राम्स आर्ट की एक और नई वीडियो में। आज हम बनाने वाले हैं मुंबई लोकल ट्रेन और इसके लिए हमें रिक्वेस्ट भेजी है विद्या जी ने। तो हाँ यार, शुरू करते हैं। तो यार फाइनली अब ये ड्राइंग बनकर तैयार है। अब अगर तुमको ड्राइंग पसंद आए तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक मारो, और अगर तुम इस चैनल पर नए हो और अगर तुमको इस तरह की ड्राइंग वीडियोस देखना पसंद है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो यार चैनल को। और सब्सक्राइब करने के बाद में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। और अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी मनचाही ड्राइंग भी तुम्हारे नाम के साथ इस चैनल पर आए तो जाकर कमेंट करो यार। तुम लोग कमेंट बिल्कुल भी नहीं करते हो यार, कमेंट करो। अब मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई रिक्वेस्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।